ये जो कोने बने हुए हमने हथौड़ी की मदद से हल्का हल्का इनको दबा देना नीचे। ये आपने दोस्तों मैकेनिक से करवा लेना। अगर आपका मैकेनिक बोले कि सर्किट कोयल न्यू डलेगी तो आपने ये चीज़ें जो है पहले करके देखनी। फिर कुछ बातें होती जहाँ पे जाके बंदे को न्यू लगानी पड़ी जाती। तो हमने ये एक पुराना गैस किट ले लिया, इससे हमने लोहे वाली पट्टी को निकाल लेना है और इसको हमने डबल करके पैकिंग का काम कराना है इसके अंदर। ये देखिए हमने डबल करके रख दिए। ये अब हम इसके नीचे रखेंगे, ये देखें, और ऊपर से हम लगाएंगे कोयल। ये हमने चोर लगा के अब इसको बिठाना है। अगर हो सके तो आपने एल्फी इसके ऊपर थोड़ी सी डाल देनी है ताकि ये दोबारा से ना निकले। ये देखिए अब ये बिल्कुल जो है हिलना बंद हो चुकी। अब हम इस पे एल्फी लगाएंगे, उसके बाद फिटिंग करके आपको इंशाल्लाह फाइनल आपने रिजल्ट देख के जाना। मैं वीडियो कोशिश कर रहा हूँ लंबी ना हो, आपका भी टाइम कीमती है। इंशाल्लाह इस तरीके से आपका फ़ायदा हज़ारों रुपए का होगा। अगर आपकी बाइक में ये मसला ना भी हुआ तो कम से कम आपके इल्म में इजाफा ज़रूर हो जाएगा कि आया कि ये मसले भी होते हैं बाइक के अंदर। इंजन खुलाने से पहले ये चीज़ें आपने ज़रूर चेक करा लेनी। दोस्तों फाइनल अब दोबारा हम बाइक करने लगे स्टार्ट और आप इसका साउंड सुने। अब ये वही बाइक है जो पहले मैकेनिक बोल रहा था कि इसका इंजन ख़त्म है, इंजन में जो है इसका कनेक्टर राड आबाद कर रहा है और मुख्तलिफ चीज़ों का बोल रहा था। आप देख सकते हैं कि मसला की क्या था और कहाँ पे जा रही थी बात। दोस्तों वीडियो को सदका जारिया समझ के शेयर ज़रूर करना है, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर आपने देना है। अगर आप चाहते हैं कि मुस्तकबिल में इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको आती रहे तो आईडी को फॉलो कर लें। मिलते हैं नई वीडियो में। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।